बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं साजिद फ़ारूक और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल 2TV। नाज़रीन, मानसून की बारिशों का सिलसिला मुल्क भर में जारी है और आज ख़ास तौर पर इस्लामाबाद की अगर हम बात करें तो इस्लामाबाद में रात को होने वाली शदीद बारिश की वजह से आज मुख्तलिफ़ इलाकों में सैलाबी कैफियत रही। रात गए जो बारिश का सिलसिला शुरू हुआ, सुबह सवेरे सवेरे तकरीबन 4 बजे के लगभग उसमें ज़्यादा शिद्दत आई और क्लाउड बस्ट की वजह से आज इस्लामाबाद में हमने देखा कि एक बहुत बड़ा मुख्तलिफ़ इलाकों में सैलाबी रेला भी आया। इसमें आप देख सकते हैं गाड़ियाँ जो है वो पानी में बहती हुई, और ये जो सूरत हाल है इस वक्त अगर हम देखें, इस वक्त भी गहरे बादल जो हैं वो आसमान पे छाए हुए हैं और महकमा मौसमियात ने पेशगोई की है कि रात को मज़ीद बारिश का इम्कान है। जिन इलाकों में आज इस्लामाबाद के जिन इलाकों में ज़्यादा बारिश हुई है उनमें ख़ास तौर पर जो वैसे तो शहर में हमने देखा कि तमाम इलाकों में बारिश हुई है, लेकिन E11 और उसके इर्द गिर्द के जो इलाके हैं, पेशावर मोड़ और ये जो G8 के इलाके हैं, यहाँ पे एक सैलाबी कैफियत बनी। और ये चीज़ जो है ये वफाकी तरक्याती इदारा जो है CDA, उसकी कारकर्दगी का भी एक सवालिया निशान है, क्योंकि जब मुल्क में और ख़ास तौर पर इस्लामाबाद में बारिश की पहले ही पेशगोई थी महकमा मौसमियात की तरफ से, तो इससे पहले जो नदी नाले हैं उनकी सफाई का इंतज़ाम किया जाना चाहिए था। इस सिलसिले में CDA की जो इंतज़ामिया है यकीनी तौर पर उसने कोताही बरती है। यही वजह है कि आज लोगों का बड़ा जानी और माली नुकसान हुआ है। तकरीबन 3 अफराद के जाँ बहक होने की इतलात हैं। इसके अलावा जो गाड़ियाँ जो पानी में बह गई हैं या जिस तरीके से घरों को नुकसान पहुँचा है। E11 के इलाकों में तो जो बेसमेंट्स हैं उनमें भी पानी जो है वो दाखिल हो गया और इसकी वजह से बहुत ज़्यादा लोगों का जो है नुकसान हुआ है। तो यकीनी तौर पर हम जो मुतासरा अफराद हैं उनके दुख दर्द में भी बराबर के शरीक हैं और दुआगो हैं कि अल्लाह ताला जो है वो उनकी मुश्किलात में जो है वो कमी लाए। और ख़ास तौर पर अब ज़िम्मेदारी CDA की भी है और हुकूमत को भी मैं समझता हूँ कि इसका नोटिस लेना चाहिए, क्योंकि आगे बारिशें जो हैं वो बहुत ज़्यादा जो है वो होने का इम्कान है और महकमा मौसमियात मुसलसल ये पेशगोई कर रहा है। ये जो आज 123 से 124 मिलीमीटर बारिश है, तो ये मैं समझता हूँ कि अगर CDA ने इसका पहले इंतज़ाम किया होता और नदी नालों की सफाई की होती तो इतना बड़ा जो है नुकसान आज ना होता। रावलपिंडी में नाला लई में भी आज सैलाबी कैफियत रही और ख़ास तौर पर जो कटारियाँ और गवाल मंडी के इलाके हैं वहाँ पे सुबह 8 बजे और 10 बजे के दरमियान जो है वो एक बड़ा सैलाबी रेला जो है वो वहाँ से गुजरा है। रावलपिंडी के जो शहरी हैं उन्हें पहले भी नाला लई की जो तबाहकारियाँ हैं उसका सामना रहा है। माजी में भी हम देखते हैं कि जब बारिशें बहुत ज़्यादा बारिशें होती हैं मानसून के सीज़न में तो वहाँ पे बड़ी तबाही होती है। ज़रूरत इस अमर की है कि अभी भी जो है वो वक्त है और जो नदी नाले हैं उनकी सफाई का इंतज़ाम किया जाए। जो करीबी इलाके हैं, नशेबी इलाके हैं, वहाँ पे हिफाजती इंतज़ामात को यकीनी बनाया जाए। तो इस्लामाबाद में आज हमने देखा कि जो बड़ा इस्लामाबाद का जो बड़ा आबी मरकज़ है रावल डैम, वहाँ पे भी आज हम देखा कि पानी जो है वो उसमें तकरीबन जो है मुकम्मल तौर पर भर गया। यही वजह है कि स्पिलवे आज उसके खोल दिए गए हैं। स्पिलवेज खोलने के बाद पानी की जो सतह है वो नीचे आने शुरू है, लेकिन जो बालाई इलाके हैं इस वक्त उनमें भी अब मज़ीद बारिश का इम्कान है और इससे ये ख़दशा अभी भी मौजूद है कि ये जो सैलाबी आइंदा सैलाबी सूरत हाल जो है आइंदा दिनों में भी पैदा हो सकती है। रावलपिंडी और इस्लामाबाद के शहरी आज की इस बारिश की वजह से बहुत ज़्यादा हमें खौफज़दा नज़र आते हैं और ख़ास तौर पर ये जो क्लाउड बस्ट की जो आज हमने देखा जिस तरीके से सुबह सवेरे हुआ, तो ये एक तवील अरसे के बाद देखने में आया है। यही वजह है कि रावलपिंडी इस्लामाबाद के शहरी जब मज़ीद बारिश की अब इस वक्त जो गहरे बादल छाए हुए हैं इसकी वजह से खौफज़दा नज़र आते हैं। हुकूमत को चाहिए और इंतज़ामिया को चाहिए कि वो पेश की हिफाजती इंतज़ामात को यकीनी बनाए ताकि मज़ीद जो तबाहकारी है या मज़ीद नुकसान है उससे बचा जा सके। इसी के साथ अपने मेज़बान साजिद फ़ारूक को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।